No! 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 छक्का मार दिया। ये कैसे छक्का मार दिया यार, इतना अच्छा बॉलिंग कर रहा था। सर खड़े हो, कुछ नहीं हुआ, मैच में भी हम जिंदा है, अभी हम मैच में जिंदा है। अच्छा नवाज को पड़ जाएगा 18 अगर आया लास्ट ओवर में। ये बड़ी अच्छी बात कही है यार। विराट कोहली तेरा हमने क्या बिगाड़ा है? विराट कोहली बहुत बड़ा प्लेयर है कि हर मैच में पाकिस्तान के खिलाफ सिर्फ कोहली ही चलेगा। क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा। यार ये क्या कर गया कोहली? 6 बॉलों पे 16 रन। 2, 1 Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, sweetheart! लड्डी है जमाल, लड्डी है जमाल। नहीं, हाँ तो उसी खत्म हो गया। लड्डी है जमाल। नवाज छा गया, पांड्या आउट हो गया। जीत गए, जीत गए, जीत गए। रात वाली आ गया सामने, हम जीत गए। अच्छा यार कोहली उल्टा दे गया बेवकूफ। ले लिए। रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का। और एक बॉल पे 2, ये चीज चाहिए, यही चीज चाहिए। आउट हो गया। ओए ऊपर ओवर ना हो। एक बॉल आती ना इसमें। ओए एक बॉल 2 रन सामने एक बॉल 2 नवाज क्वाइट। विकेट चाहिए, विकेट। अगर वो 9 बॉल नहीं था तो इंशाल्लाह तू डॉट बॉल करेगा। अच्छा ये क्या करना है यार? वाइड सिचुएशन में करनी बनती है यार। सुपर ओवर चला गया तो नहीं जाएगा भाई, बॉल बीट नहीं उन्होंने करना। ये बॉलिंग जब आपकी नियत ही ना हो ना जीतने की, फिर यही होता है। बॉलर स्पिनर होके वाइड कर रहा है, स्पिनर होके फुल टॉस फेंक रहा है। Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my message